मेरी माँ विधवा थी, लेकिन जैसे ही रात के 12 बजते मेरी माँ मुझे उठाकर जूस देने के लिए भेज देती और जैसे मैं वापस दरवाजे तक पहुँचती अंदर से कुंडी लगाई होती। यह किस्सा तो रोज़ का ही हो गया था। रोज़ मुझे माँ आधी रात को कमरे से बाहर निकाल देती और फिर रात को कुंडी लगा लेती। एक रात नाटक करते माँ के कमरे में छुप गए और जूस लेने नहीं गई। फिर जो नज़ारा मेरे सामने आया उसे देखकर तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई, क्योंकि मेरी माँ के पास तो एक आदमी आज भी मैं अपनी क्लास में सोती ही रही थी। बहुत दिनों से मेरे साथ यही हो रहा था। जैसे ही मेरी टीचर क्लास में आकर कुछ पढ़ाना लगती तो मुझे एकदम से नींद के झटके लगने शुरू हो जाते थे। मैं बहुत कोशिश करती थी कि मैं ना सन मगर मैं सो जाती थी। अब मेरी टीचर ने भी यह बात नोट करनी शुरू कर दी थी कि जो लड़की क्लास में हमेशा फर्स्ट आती रही है अब उसका ध्यान पढ़ाई की तरफ नहीं है। एक दिन मेरी टीचर ने मुझसे पूछ ही लिया, तुम्हारे साथ क्या परेशानी है, अब तुम पढ़ाई पर ध्यान क्यों नहीं देती। टीचर के सवाल पर मेरी आंखों से आंसू आ गए। मैं बोली, टीचर मुझे तो खुद नहीं मालूम कि मैं क्लास में क्यों सो जाती हूँ। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मुझे क्लास में नींद नहीं आए, लेकिन पता नहीं कैसे अचानक से मेरी आंख बंद होने लगती है। टीचर ने कहा कि तुम्हारे घर में कोई परेशानी तो नहीं है। मैं सर हिला दिया और बोली कि मेरे पिता का देहांत हो चुका है, मगर मेरी माँ ने घर का सारा इंतजाम खुद संभाल लिया है। मुझे किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं। हमारे घर में किसी चीज़ की किसी बात की कोई टेंशन नहीं है। टीचर ने हमारा सर हिलाया और कहा, ठीक है तुम जाकर बैठ जाओ, लेकिन आगे से तुम ध्यान रखना कि क्लास में सोना नहीं है। मैं भी टीचर से वादा कर लिया, मगर फिर मैं अपने वादे पर पूरी नहीं कर उतर पाई। अगले दिन फिर मैं सो गई। अब तो मजबूर होकर मेरी टीचर ने मुझे सज़ा भी मिलने लगी थी, मगर मैं क्या करती। नींद पर किसी का कोई जोर नहीं होता। कहते हैं कि नींद तो सोने पर भी आ जाती है। मेरा भी इस समय यही हाल था। आज मैं फिर से क्लास में सो गई तो मेरी टीचर ने कहा कि कल तुम अपनी माँ को स्कूल लेकर आना। यह बात सुनकर मैं घबरा गई थी कि माँ न जाने मेरे साथ क्या बर्ताव करेगी, लेकिन अपनी टीचर का मैसेज भी माँ को देना ज़रूरी था। मैंने माँ से कहा था कि माँ, आपको मेरी टीचर ने स्कूल बुलाया है। मेरी बात सुनते ही माँ के माथे पर चिकन पड़ गई थी। वह कहने लगी, क्या बात है लक्ष्मी, तुमने स्कूल में कोई शैतानी तो नहीं की। मैंने अपना सर हिला दिया। माँ अभी भी मुझे सख्ती नज़र से देख रही थी। यह कहने लगी कि फिर तुमने ऐसा क्या किया है कि मुझे स्कूल में बुलाने की नौबत आ गई। कुछ तो ज़रूर किया होगा। मैं माँ से कहने लगी कि माँ, मैं कुछ नहीं जानती, टीचर ने आपको क्यों बुलाया है। हालांकि मुझे अब कुछ मालूम था कि टीचर ने माँ को इसलिए बुलाया है कि ताकि वह उन्हें बता सके कि मैं स्कूल में सोती रहती हूँ। लेकिन उस समय मैं अपनी माँ को सामने अनजान बन गई थी। माँ कहने लगी, लक्ष्मी तुम तो जानती हो ना कि मैं लोगों के घरों में काम करती हूँ, तभी तो मैं तुम्हें एक अच्छे स्कूल में पढ़ा रही हूँ, तुम्हारी हर एक ज़रूरी पूरी कर रही हूँ। अब अगर मैं अपना काम छोड़कर तुम्हारे स्कूल के चक्कर लगाने लग जाऊँ तो फिर हम कहाँ से खाएंगे। तुम अपनी टीचर से कहना कि मेरी माँ बीमार है, वह स्कूल नहीं आ सकती। आपने जो भी कहना है वह मुझे ही बता दें। मैं घर जाकर अपनी माँ को सारी बात बता दूंगी और फिर तुम कल आकर मुझे सब कुछ बता देना। मैं सर हिला दिया। मुझे खुशी हुई कि मैं स्कूल नहीं जा रही। अगले दिन जब टीचर ने मुझसे पूछा कि तुम्हारी माँ स्कूल क्यों नहीं आई, तो मैं टीचर से कह दिया कि मेरी माँ बीमार है। टीचर ने कहा कि जैसे ही भी हो तुम अपनी माँ को कल ज़रूर स्कूल लेकर आना। उन्हें कहना कि वह बार बार आकर मुझसे मिलना ज़रूरी मिलने, मुझे उनसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। आज फिर मैं घर जाकर माँ को टीचर का मैसेज दे दिया था, मगर मेरी माँ ने फिर से कोई बहाना बना दिया। यह बात होते होते प्रिंसिपल तक पहुँच गई थी। उन्होंने मुझे अपने ऑफिस में बुलाया और कहने लगे, लक्ष्मी तुम्हें बहुत ही ब्राइट स्टूडेंट हो, तुम्हारी तरफ से हमें कोई शिकायत नहीं मिली। तो अब तुम मुझे बताओ कि तुम 8वीं कक्षा में आ गई हो और अच्छी खासी समझदार हो गई हो, तो फिर क्यों तुम्हारी तरफ से कोई शिकायत आने लगी। जब तुमसे कहा जाता है कि अपनी माँ को स्कूल लेकर आओ तो वह तुम नहीं लेकर आती। मुझे बताओ तुम्हें क्या परेशानी है। मेरे पिता का देहांत हो चुका है और मेरी माँ लोगों के घरों में जाकर काम करती है ताकि मुझे अच्छे स्कूल में पढ़ा सके और मेरी सारी ज़रूरतें पूरी कर सके। इसलिए वह स्कूल नहीं आ सकती क्योंकि उन्हें काम से छुट्टी नहीं मिलती। अगर वह ऐसे ही मालकिन की इजाज़त के बगैर छुट्टी कर लेंगे तो वह उन्हें काम से निकाल देगी। मैडम कहने लगी, अच्छा चलो ठीक है, तुम्हारी माँ नहीं आ पाती तो समझो कि मैं ही तुम्हारी माँ हूँ। मुझे बताओ कि क्या तुम्हें कोई परेशानी है, क्या कोई बात है जिसकी वजह से तुम ठीक से नहीं सो पाती हो। पूरी क्लास में तुम्हारा ध्यान कहाँ पर होता है। मैं बोली, मैडम पता नहीं क्या बात है, मुझे आजकल बहुत नींद आती है।
जबकि मैं खुद पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं जागती रहूँ। मैडम ने सिर हिला दिया और फिर कहने लगी, अच्छा मुझे यह बताओ तुम घर पर जाकर क्या क्या करती हो। मैं बोली कि मैं घर जाकर 2 घंटे आराम करती हूँ। उसके बाद मेरी माँ घर के काम करके वापस आ जाती है और वह मुझे नींद से जगाकर ट्यूशन पढ़ने के लिए भेज देती है। उसके बाद मैं घर आकर टीवी वगैरह देखती रहती हूँ और फिर 9 बजते ही सो जाती हूँ। मैडम ने सिर हिला दिया और कहने लगी, अच्छा रात में कितनी बार उठती हो। तब मेरे दिमाग में एकदम से बात आ गई और मैं बोली कि मैडम मेरी माँ मुझे रात में उठाकर जूस लाने को कहती है। मैडम ने हैरत से मेरी तरफ देखा और मैं भी अब बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। मैडम ने कहा कि आपकी माँ को इस टाइम जूस की क्या ज़रूरत पड़ जाती है। मेरा तो दिमाग बिल्कुल खाली हो गया था क्योंकि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। रात के इस शहर में बहुत ज़्यादा गहरी नींद में सोई हुई होती थी। जब माँ मुझे उठा देती थी, मैं नींद के हालात में जूस लेकर आती तो माँ का कमरा बंद मिलने रात बहुत ज़्यादा होती थी और मुझ पर भी नींद सवार होती थी। इसलिए मैंने कभी भी इन चीज़ों के बारे में सोचने की कोशिश नहीं की और ना ही कभी इस बारे में अपनी माँ से सवाल किया। मैंने जल्दी से मैडम से कहा, असल में मैडम मेरी माँ की तबीयत ख़राब रहती है तो अचानक ही उन्हें भूख लग जाती है, इसलिए मैं उनके लिए जूस लेकर आती हूँ। मैडम ने कहा कि इन चीज़ों का बदल तो होगा, बिस्किट वगैरह खा लिया करें, इन्हें रात में आपको ना जगाया करें। मैं जल्दी से कहा कि मैडम इस बात का हाल ज़रूर निकाल लूँगी, आप बेफिक्र रहें। मैंने मैडम से वादा किया कि अपनी क्लास में आ गई थी, अब पूरी नींद पूरी करके ही उठ चुकी थी। मेरे दिमाग माँ की तरफ लग चुका था कि वह मुझे रात में जूस क्यों मंगाती है। यह सवाल मुझे परेशान कर रहा था। जब मैं घर गई तो माँ अपनी ही सोचों में गुम बैठी हुई थी। उन्होंने मुझे यह भी नहीं पूछा कि आज मैं स्कूल नहीं आई तो तुम्हारी टीचर ने तुमसे कुछ कहा तो नहीं। खुद ही माँ के पास जाकर बैठ गई और बोली, माँ आज भी मेरी टीचर मुझसे पूछ रही थी तुम हर रोज़ क्लास में क्यों सो जाती हो, क्या रात में तुम्हारी नींद पूरी नहीं होती। माँ ने मेरी तरफ सवालिया नज़रों से देखा। तब मैं बोली, मैं टीचर से कहा कि नहीं मेरी नींद पूरी नहीं होती। माँ ने मुझे न खा जाने वाली नज़रों से देखा जैसे मैंने कोई अजीब सी बात कह दी हो। माँ कहने लगी, क्यों तुम्हारी नींद पूरी नहीं होती। मैं बोली, माँ आप हर रात मुझे जूस मंगवाने भेज देती हैं तो मैं जाग जाती हूँ, इस वजह से मेरी नींद ख़राब हो जाती है। यह बात सुनकर मुझे घोन लगी। कहने लगी, इतना सा काम तुम्हें बोझ लगता है तो मत किया करो, एक गिलास जूस फ्रिज में निकाल कर लाना होता है, इसका तुमको इतना बड़ा तलाश कर लिया। मैं परेशान हो गई थी, माँ की तरफ देखती रह गई। माँ कहने लगी, तुम बेफिक्र मत करो, मैं तुम्हें इस स्कूल से निकाल कर दूसरे स्कूल में एडमिशन करवा दूंगी। मैं तो यह भी सोच लिया था कि मैं यह मोहल्ला ही छोड़ दूंगी, नए मोहल्ले में घर लूँगी, तो मैं इससे भी अच्छे स्कूल में पढ़ाऊँगी। तब मैं हैरत से माँ की तरफ देखा और उनसे कहने लगी कि माँ हमारा तो खर्चा ही मुश्किल से पूरा होता है ना, इस हालात में आप नया घर कहाँ से लेंगी। माँ कहने लगी, तुम्हारा सर दर्द नहीं है, मुझे मालूम है तुम्हें क्या करना है और कैसे करना है। इतना कहकर माउंट पर किचन में चली गई और मेरे दिमाग में ख्याल आया कि जब मेरे पिता जिंदा थे तब भी माँ पिताजी के अक्सर यही जिद करती थी कि मैं इस मोहल्ले में नहीं रहना चाहती तो मुझे दूसरे मोहल्ले में लेकर चलो। मगर पिताजी हमेशा यही कहते थे कि मेरी तनख्वाह इतनी नहीं है कि मैं तुम्हें एक नया घर ले सकूं। मेरे पिता एक बैंक में जॉब किया करते थे, अच्छा खासा पैसा कमा रहे थे, उसके बाद भी वह एक नया घर अफोर्ड नहीं कर पाते थे। मेरी माँ तो लोगों के घरों में काम करती थी, फिर वह कैसे एक नया घर लेने की बात कर रही थी। यह बातें मेरे लिए बहुत अजीब थी। मेरा दिमाग बहुत तेज काम करने लगा था, जैसे ही एक ही पल से बड़ी हो गई थी। अब मैं हर चीज़ को बहुत गौर से देखने लगी थी, हर बात को समझने की कोशिश करने लगी थी। आज रात भी माँ ने मुझे नींद से उठा दिया। मैंने पूरी कोशिश की थी कि मैं आज जल्दी जूस लेकर वापस कमरे में जाऊंगी ताकि मुझे बाहर ना सोना पड़े, मगर मेरी किस्मत ही ख़राब थी। जब मैं वापस लौटती तो माँ कमरे को अंदर से कुंडी लगा चुकी थी। जब सुबह हुई तो मैंने माँ से कहा कि माँ आपने मुझसे जो रात में जूस मंगवाया था वह आपने कब पिया। माँ मुझे गुस्से वाली नज़रों से देखकर बोली कि तुम आजकल सवाल जवाब बहुत करने लगी हो। मैं बोली, नहीं माँ, मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी क्योंकि जब मैं जूस लेकर आई तो अपने कमरे को अंदर से कुंडी लगाई हुई थी और मैं इंतज़ार करते करते बाहर दरवाजे पर ही सो गई। कहीं आपका जूस बिल्ली तो नहीं पी गई, इसलिए पूछ रही हूँ। माँ हंसने लगी और कहने लगी, अरे पागल, मैंने वह कुंडी इसलिए लगाई थी कि अपने कपड़े बदल रही थी, तुम जाकर
और एकदम दरवाज़ा ना खोलो। मुझे बहुत गर्मी लग रही थी और मैं कपड़े बदल लिए। कपड़े बदल कर जब मैं दरवाज़ा खोला तो तुम दरवाजे पर ही सोई हुई थी। मैंने तुम्हें उठाकर बेड पर लिटा दिया और कुछ जूस पिला लिया। तुम्हें पता है ना, रात में मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है तो मुझे जूस पीने की ज़रूरत पड़ती है और गर्मी भी लगने लगती है। हमारे पास अभी एसी नहीं है, लेकिन तुम फिक्र मत करो, बहुत जल्दी एसी लगवा लूँगी। अचानक से मेरी माँ बहुत बड़ी बड़ी बातें करने लगी थी। उनकी बातें सुनकर मैं चुप हो जाती। हालांकि हमारे पास इतने पैसे नहीं थे, फिर भी माँ ना जाने ऐसे क्यों बातें कर रही थी कि मुझे ऐसे लेना है, नया घर लेना है, मुझे यह चीज़ नहीं लेनी है, मुझे वह चीज़ लेनी है। अगले दिन जब मैं स्कूल से घर वापस आई तो माँ मुझे परेशान देखकर पूछने लगी, क्या हुआ, आखिर तुम क्यों परेशान हो। मैंने कहा कि माँ, मेरी क्लास में काम के लिए लैपटॉप की ज़रूरत होगी। मेरी क्लास में सभी लड़कियों के पास लैपटॉप है, मगर मैं लैपटॉप अफोर्ड नहीं कर सकती। आपने मुझे इतने बड़े स्कूल में डाला है, आपको चाहिए था कि आप मुझे एक सरकारी स्कूल में डाल देती जहाँ इस तरह की चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। माँ कहने लगी, तुम भी किन बातों को दिल पर लेकर बैठ जाती हो, जल्दी से खाना खाकर तुम आराम कर लो। मैं खाना खाया और सोने के लिए चली गई। माँ घर से बाहर चली गई। शाम को जब मेरी माँ ने मुझे जाकर उठाया तो कहने लगी, तुम्हारे पास एक सरप्राइज़ है। मैं बहुत हैरान हुई और सोचने लगी कि आखिर माँ के पास मेरे लिए कौन सा सरप्राइज़ होगा। मैं आंखें मारती हुई और बाहर निकल कर आई। सामने ही तख्त पर एक बिल्कुल नए डिब्बे में बंद एक लैपटॉप रखा हुआ था। यह लैपटॉप देखकर मेरी ही नींद उड़ गई। मैं इस लैपटॉप को देखकर दंग रह गई। मैंने माँ से पूछा कि आपके पास इतने पैसे कहाँ से आए। माँ कहने लगी, तुम आम खाओ, पेड़ मत गिनो। मैं जो कुछ भी कर रही हूँ और तुम्हारे लिए ही तो कर रही हूँ, तो हमें किसी बात की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। मैं लैपटॉप देखकर बहुत ही खुश हो गई थी कि माँ से बोली, माँ आप यही रहो, मैं अपने दोस्त से लैपटॉप चलाना सीख कर आती हूँ। हमारे पड़ोस में ही मेरी एक दोस्त रहती थी। वह मेरी क्लास में फैली हुई थी। उसके पास पहले से लैपटॉप था, इसलिए उसे लैपटॉप चलाना आता था, जबकि मेरे पास आज ही आया था और मुझे चलाना भी नहीं आता था। इसीलिए मैंने सोचा कि मैं उससे मदद मांग लेती हूँ। मैं जब अपने दोस्त के घर गई तो वह लैपटॉप देखकर दंग रह गई। कहने लगी, माँ यह देखो, यह वही लैपटॉप है जिसे मैं कह रही थी, क्या आप मुझे दिलवा दो। लेकिन बाबा तो मेरे लिए गंदा सा लैपटॉप उठा कर लेकर आ गए। मुझे तो इस कंपनी का ही लैपटॉप चाहिए था। पड़ोस वाली आंटी यानी मेरी दोस्त की माँ पास आकर मेरा लैपटॉप दिखने लगी और कहने लगी, सच में यह लैपटॉप तो बहुत अच्छा है। वह मुझसे पूछने लगी कि यह तुम कहाँ से उठ कर लाई हो, किसका है। मैं बोली कि मेरा है। और किसका होता, मेरे लिए आज ही मेरी माँ लेकर आई है। आंटी ने मेरी तरफ बहुत हैरत से देखा और कहने लगी, तुम्हारी माँ के पास इतना पैसा कहाँ से आ गया कि वह भी लैपटॉप खरीदी फिर रही है। माँ कहने लगी, आंटी आप तो जानती है मेरी माँ घर घर जाकर काम करती है, हो सकता है उन्होंने अपनी मालकिन से पैसे लिए हो। वह हंसने लगी और कहने लगी, अच्छा मेरा पति तो अच्छा भला कमाता है, तुम्हें तो मालूम है वह एक ऑफिस भी अच्छी पोस्ट का काम करता है, मगर फिर भी हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम अपनी बेटी को तुम्हारी जैसा महंगा वाला लैपटॉप दिलवा सके। और फिर वह मुझे एक बात बताओ, जब तुम्हारी माँ सारा दिन घर से बाहर ही नहीं निकलती तो फिर वह कौन सा काम करती है? क्या घर में ही उनके कोई सेंटर खोल रखा है? मैं आंटी की बातें सुनकर बोली, नहीं आंटी, माँ काम करती है। वह बड़ी बड़ी हवेलियों में जाकर काम करने जाती हैं, दिन भर वहीं पर रहती है। और कहने लगी, तुम झूठ तुम कहीं और जाकर बोलना। हम मोहल्ले वाले सुबह से तुम्हारी माँ को देखते हैं, वह अपने घर में ही रहती है और फिर रात को एक बड़ी सी काली गाड़ी आकर तुम्हारे घर के पास रुक जाती है। मोहल्ले वाले भी इस चीज़ से बहुत ज़्यादा नफरत हैं। मैंने तो यह तक सुना है कि लोगों ने ठान लिया है कि तुम्हें और तुम्हारी माँ को इस मोहल्ले से निकाल कर ही रहेंगे, क्योंकि यह शरीफों का मोहल्ला है। यहाँ पर तुम लोगों की ऐसी हरकतें नहीं होने देंगी। और बेटी, तुम हमारे घर मत आया करो, यह ना हो कि मोहल्ले वाले हमें भी जीना हराम कर दे। मेरी आंखों से आंसू आ गए थे। आंटी यह कैसी बातें कर रही थी? मैं बोली, आंटी आप यह सब क्यों कह रही हैं? आंटी कहने लगी, अब तुम इतनी छोटी बच्ची नहीं हो, 8वीं कक्षा में पढ़ती हो। 8वीं कक्षा की लड़कियां तो शादी करके अपने ससुराल चली जाती हैं। मुझे पता है कि तुम भी अपनी माँ के साथ पूरी मिली हुई हो, इसलिए इतना महंगा लैपटॉप उठाकर हमारे घर आ गई। अगर तुम शरीफ होती तो तुम इस लैपटॉप को देखकर अपनी माँ से सवाल जवाब करती
कि आखिर उनके पास इतने पैसे कहाँ से आ गए, मगर तुमने कुछ नहीं कहा। इसका यही मतलब है कि तुम भी अपनी माँ के धंधे में बराबर ही हिस्सेदारी हो। मैं आंखों में आंसू लिए अपना लैपटॉप उठाकर अपने घर वापस आ गई। आंटी ने जो बातें की थी वह बहुत बुरी थी। उन्होंने मेरी और मेरी माँ के चरित्र पर उंगली उठाई थी और हमारे लिए धंधे का शब्द इस्तेमाल किया था, जो कि किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। माँ जब मेरा रोता हुआ चेहरा देखा तो मुझसे पूछने लगी कि क्या हुआ, तुम इतनी उदास क्यों हो। मैं बोली, माँ, पड़ोस वाली आंटी मुझसे पूछ रही थी तुम्हारी माँ के पास इतने पैसे कहाँ से आ गए कि उन्होंने इतना महंगा लैपटॉप खरीद कर दिया। माँ कहने लगी, मैं लोगों की बातों को दिल पर मत लिया करो। असल में मिर्ची तो इन्हें तब लगेगी जब मैं नई गाड़ी लूँगी, फिर देखना इन लोगों के कैसे चेहरे उतरते हैं। यह बात सुनकर तुम्हें और ज़्यादा परेशान हो गई थी कि आखिर माँ के पास इतने पैसे कहाँ से आ रहे हैं। अब आंटी की बातें मेरे दिमाग में घूम रही थी। मेरा दिल बैठा जा रहा था। कहीं वह जो कर रही थी वह सोच रही थी, लेकिन मैं यह बात किसी भी हाल में करने को तैयार नहीं थी। और मेरी माँ के चरित्र में कोई खराबी है। खैर, मैं भी सोच लिया था कि अब मैं दूध का दूध और पानी का पानी करके ही रहूँगी। मैं सारी सच्चाई जानकर ही रहूँगी। रात को फिर से माँ ने मुझे नींद से उठाकर जूस मंगा था और जो स्लाइड, मगर फिर से मेरी आंख लग गई थी। आज जो राज मुझे मालूम करना था वह चाहती थी, वह तो पता नहीं कर सकती थी, लेकिन मैं हर हाल में सच जानना चाहती थी। इसलिए मैंने बहाना बनाया कि माँ, आज मेरी तबीयत ख़राब है, मैं स्कूल नहीं जाना चाहती। मैं यह बहाना इसलिए बनाया था क्योंकि मैं देखना चाहती थी कि मेरी माँ हवेलियों में काम करने जाती है या नहीं। माँ जब मेरी बात सुनी तो वह घबरा गई और कहने लगी, तुम दवाई खा लो और स्कूल चली जाओ, तुम्हारी पढ़ाई का हर्ज नहीं होना चाहिए। मैं बोली, माँ, आज मुझ में बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है, इसलिए मैं नहीं जाऊँगी। माँ कहने लगी, ठीक है, अगर आज तुम्हारी तबीयत ख़राब है तो आज मैं भी काम पर छुट्टी ही कर लेती हूँ। अब तो अपनी बीमारी बेटी को छोड़कर काम पर तो नहीं जा सकती। मैंने माँ से कहा कि माँ, आप मेरी फ़िक्र ना करें, आप आराम से काम पर जाइए, मैं अपना ख्याल खुद रख लूँगी, अब मैं बड़ी हो चुकी हूँ। माँ कहने लगी, नहीं, ऐसा तो नामुमकिन है, तुम बीमार हो और मैं काम पर करती फिरूँ, तुम्हें इस हालात में छोड़कर जाऊँगी तो मुझे एक पल के लिए भी सुकून नहीं आएगा। तुम तो जानती हो कि तुम्हारे पिता के जाने के बाद तुम ही मेरा सहारा हो, जो भी हो, और मेरे लिए सिर्फ़ और सिर्फ तुम ही हो। मैं तुम्हारे लिए तो काम करती हूँ और पैसे जमा कर रही हूँ। मैं सर हिला दिया, मेरी दाल नहीं गली थी। माँ ने मुझे उनका राज मालूम होने ना दिया था। आज वह सारा दिन घर पर ही रही और मेरा ख्याल रखती रही और मुझसे कहती रही कि चलो डॉक्टर के पास चलते हैं, तुम्हारी दवाई लेकर आते हैं। लेकिन मैं जाने से मना कर दिया और मैं बोली कि ऐसे ही ठीक हो जाऊंगी। अब बस मुझे रात का बेसब्री से इंतज़ार था, क्योंकि रात को जिस समय माँ मुझे जूस लेने भेजती हैं तभी मैं सारा राज मालूम कर सकती थी। रात को मैं गहरी नींद में सोई हुई थी जब माँ ने मुझे उठाया और कहने लगी, फिर से जूस लेकर आ जाओ। मैं बोली, ठीक है माँ, मैं लेकर आता हूँ। इतना कहकर कमरे से दरवाजे से निकल गई। उस समय माँ बाथरूम में चली गई और जल्दी से दोबारा से कमरे में जाकर छुप कर बैठ गई। माँ को पता नहीं था कि मैं उन्हें चकमा देकर वापस कमरे में आ गई हूँ। माँ जब वॉशरूम से बाहर निकल दी, जल्दी से मैं कमरे से दरवाजे को कुंडी लगा दी थी और फिर उन्होंने जो किया उसे देख कर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई थी। माँ ने कमरे की खिड़की को खोल दिया था और किसी को इशारा करके कमरे में बुलाने लगी थी। यह बात मेरे बर्दाश्त से बाहर थी। इससे पहले कि मैं उनसे कुछ कहती, तभी कमरे में एक आदमी आ गया। उसने खुद को सर से तक काली चादर से छुपाया हुआ था। मैंने उसको देखकर कहने लगी कि अच्छा हुआ तुम आ गए, मैं बड़ी देर से तुम्हारे आने का इंतज़ार कर रही थी। मैं लक्ष्मी को भी कमरे से बाहर भेज दिया है, अब तुम्हारे जाने के बाद ही उसे कमरे में उठा कर लाऊंगी। मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है तो मुझे पैसे दे दो। मैं अपनी बेटी लक्ष्मी के लिए एक नया कपड़ा खरीदना चाहती हूँ। उसने बहुत से दिनों से गरीबी में गुजारे हैं, अब मैं उसे हर तरह की खुशियाँ देना चाहती हूँ। अभी तक उस आदमी ने अपने सर से चादर नहीं उतारी थी। मैं एकदम से खड़ी हो गई और बोली कि माँ, आप यह सब क्या कर रही हैं? आप मेरे बाप के साथ धोखेबाजी कर रही हैं। माँ, मैं भूखी भी मर जाती तो आपसे कभी शिकायत नहीं करती। मुझे एक नए कपड़े, जूते, पैसों की ज़रूरत नहीं, मुझे आपकी हाय की ज़रूरत है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि यह सब कुछ करेंगे। आपने यह सब कुछ क्यों किया? आपने गैर मर्द को हमारे घर में बुला लिया
इसका मतलब जो लोग मोहल्ले में बातें कर रहे हैं यह सब क्या सब कुछ ठीक है? कल भी मुझे आंटी ने कहा था कि रात के समय तुम्हारे घर के पास एक काली गाड़ी आकर रुकती है और उसमें से कोई आदमी निकलकर तुम लोगों के घर में जाता है। मोहल्ले के सभी लोग तो हमारे खिलाफ हो गए हैं, वह हमें इस मोहल्ले से निकाल देना चाहते हैं। आपने सब कुछ क्यों किया? मैं तो किसी से नज़र मिलाने के भी काबिल नहीं रही। अब हमें इस मोहल्ले से निकाल दिया जाएगा। क्या आपके पास कोई दूसरा ठिकाना है? बताइए मुझे, हम कहाँ जाएंगे? हम समय पर आदमी ने हमारे सर से चादर उतार दी। इस आदमी को देखकर तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। वह कोई और नहीं बल्कि मेरा सगा बाप था, जिनका ध्यान तो चुका था, जिसकी औरत मैं खुद देखी थी। बोली, पिताजी आप यहाँ कैसे? पिताजी कहने लगे, बेटी तुम्हारा बाप अभी मरा नहीं है, वह जिंदा है। लेकिन तुम यही समझो कि मैं जिंदा होकर भी मुर्दा हूँ। मैं अपनी मर्जी से कहीं आज तक नहीं सकता। मैं खुद को एक घर में बंद करके रखा है। रात के समय इसलिए निकलता हूँ कि कोई मुझे देख ना ले। और फिर मैं तुमसे भी अपनी जिंदा होने की खबर इसलिए छुपाए रखी। तुम अभी ना समझो, नादान हो, कहीं तुम यह बात किसी और को ना बता दो। अगर तुम यह बात किसी और को बता देगी तो तुम्हारा पिता जिंदा है तो यह तीनों जेल की सलाखों के पीछे होते। बस इसी वजह से मैं तुम्हारे लाख चाहने के बाद भी नहीं मिल सका। मेरी आंखों से आंसू आने लगे थे। मुझे अपने पिता से नफरत सी होने लगी थी। मैं बोली, पिताजी आपको शर्म न आनी चाहिए। एक बेटी के सर पर उसके पिता का साया कितनी ज़रूरी होता है कि आप भूल गए हैं। हर समय आपके लिए रोती रहती थी और आपको याद करती रहती थी। मैं आपको भला ही नहीं कर पा रही थी। और आपने आपको मुझे ही छुपा रखा। आपने ऐसा करने के पीछे क्या वजह थी? आप मुझे सारी बात बताएं। पिताजी के आंखों से आंसू आ गए थे। वह कहने लगे, मेरी और तुम्हारी माँ की शुरू से ही यही तमन्ना थी कि हम अपने बच्चों को पढ़ाते लिखाते, उसके हर ज़रूरत को पूरा करते, बल्कि उसको कदमों में फूलों की ढेर लगा देते। मैं एक बैंक में जॉब करता था। मेरी आमदनी इतनी नहीं थी कि मैं तुम लोगों के लिए एक बड़ा सा घर अफोर्ड कर सकता, गाड़ी ले सकता या फिर तुम्हें महंगे स्कूल में पढ़ा सकता। फिर मेरी यह तमन्ना थी कि मैं तुम्हें डॉक्टर बनाता। डॉक्टर बनाने के लिए भी मेरे पास पैसे नहीं थे और मुझे उम्मीद भी नहीं थी कि मैं आगे भी इन पैसे इकट्ठे नहीं कर पाऊँगा। इन्हीं दिनों में मेरे बैंक में एक नया रूल आया था। पति पत्नी के इंश्योरेंस करवाई जाती थी और पति पत्नी में से जो भी कोई इंश्योरेंस की पूरी किस्त जमा करने से पहले देहांत हो जाता तो उसके दूसरे पार्टनर को इंश्योरेंस के पूरे पैसे मिल जाते। मैं सबसे बड़ी इंश्योरेंस करवाई थी जो कि 10 लाख रुपए की थी। मैंने 4 किस्त भी जमा करवा दी थी। फिर मैं और तुम्हारी माँ ने आपस में मशवरे की, अपनी झूठी मौत का नाटक रचाया था। मैं जानता हूँ कि यह गलत है। मैं जो भी कुछ किया था वह भी ठीक नहीं था, मगर मैं क्या करता। हालात भी इस तरह के थे कि हमारा गुजारा कम पैसों से नहीं हो रहा था और ज़्यादा मैं काम नहीं कर सकता था। धोखाधड़ी के अलावा मुझे और कोई रास्ता नहीं दिखा। मैं खुफिया कंपनी के साथ कांटेक्ट कर लिया था जो हर तरह के फ्रॉड के मशहूर थे। मैंने उससे कहा कि मैं अपनी मौत का झूठा नाटक करना चाहता हूँ, तो उन्होंने यह काम करके मेरा पूरा साथ दिया। उन्होंने मेरी मौत का सारा सीन क्रिएट किया और फिर सबसे छुपाकर मेरी अर्थी को बदल दिया। मैंने लोगों को इस काम के लिए पैसे दिए थे। उसके बाद मेरी मौत की वजह से ही तुम्हारी माँ को हम दोनों के इंश्योरेंस के 10 लाख रुपए मिल चुके और वह पैसे मेरे पास रखे हुए हैं। उन्हीं पैसों से हम दोनों तुम्हारी ज़रूरत पूरी कर रहे हैं। मैं अपने पिता से कहा कि पिताजी यह सब कुछ गलत किया, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। मेरे पिताजी के आंखों में आंसू थे। वह कहने लगे, लक्ष्मी यह सब करके मैं कौन सा सुकून में हूँ। मैं तो सब तुम्हारे लिए ही किया है। जो भी किया, मुझे इस समय अपने माँ और पिताजी के चेहरे पर बहुत बेबी नज़र आ रही थी। मेरी आंखों में आंसू बहने लगे थे। मैंने अपने पिता से हाथ चूम लिए और बोली, आप बेशक कानून की नज़रों में गलत हैं, लेकिन मेरे लिए आप मेरे हीरो हैं। आपने जो कुछ भी किया मेरा भला सोच करने के लिए किया। मैं कभी आपको इसके लिए इल्ज़ाम नहीं दूंगी। पिताजी खुश हो गए थे। इस मोहल्ले में मेरी और मेरी माँ की ज़िंदगी अब तंग हो गई थी, इसलिए हम एक नए घर में शिफ्ट हो गए जहाँ मेरे पिता पहले से ही रह रहे थे। मुझे शहर के बड़े स्कूलों में से एक
स्कूल में एडमिशन मिल गया था। मैं अब फिर से दिल लगाकर पढ़ाई कर रही हूँ। मैं अपने माता पिता का डॉक्टर बनने का सपना हर हाल में पूरा करना चाहती हूँ। और मेरी माँ तो एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजर रहे थे, लेकिन इन सब के लिए मेरे पिता ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी। वह हर समय अपने आप को छुपा कर रखते। वह कहीं भी नहीं जा सकते थे। उनके पकड़े जाने पर बहुत खतरा था। मैंने बहुत कोशिश की थी कि अपने पिता का वीज़ा लगवा कर पूरी फैमिली विदेश में शिफ्ट हो जाए, मगर ऐसा ही मुमकिन नहीं था, क्योंकि उसके लिए बहुत सारे पेपर्स की ज़रूरत पड़ती है। मुझे पता है कि मेरे पिता ने जो कुछ भी किया वह गलत किया। मेरे पिता कानूनी की नज़र से तो बच गए, मगर वह घर में रहते बनकर रह गए, यानी वह अपने किए की सज़ा काट रहे हैं। इसलिए मेरा बाप सब लोगों से यही मशवरा है कि कभी भी इस तरह का कोई काम ना करें, क्योंकि फिर ज़िंदगी मौत से भी बदतर होकर रह जाती है। धन्यवाद दोस्तों।